अस्सलामुअलैकुम टू आल संगत, क्या हाल है जनाब? ठीक ठाक हो? उम्मीद करें सारे भिरा ठीक ठाक हो सन। अल्लाह पाक सारे भिरावां दे माल जान इज़्ज़त आबरू हर शे दी हिफाजत फरमाए। अल्लाह पाक सारे मुसलमानां दी बच्चियां दे नसीब बच्चे फरमाए। मरका अज दा सादा मौजू है लो कास्ट फार्मिंग उत्ते, खासकर जेडे भिरा साडे पाकिस्तान छोड़ के ते वीज़े घिन के कोई सऊदी कोई दुबई कोई केड़े मुल्क कोई केड़े मुल्क दे विच वैंदा है ते इत्थे जनाब वो कख भन के दौड़ा करना नहीं चाहते। उत्थे चाहे वन के उन्होंने कोलू जानवर की चराई कराई वने, फौसियां उत्थे मिले न, गटोरी साफ करे, सारे काम करे ते पाकिस्तान दे विच ना उन्होंने हथ हिलाउण वास्ते बड़ा मुश्किल लगता है। और दूजे नंबर दो ते गल ये है कि यार पैसे कौन फार्मिंग दा कर गिना जेडे वीजे दे भरेंदे पे उन्हें 1.5 2 3 लाख रुपया 4 लाख रुपया भर के ते बाहर आले पासे टुरदे ते अगर वह 3 to 4 लाख रुपया असा लवा चा फार्मिंग दे ते असा इतना जानवर रख गिना ना होर कोई काम ही ना करा तो असा पहले नंबर दे अपना दी हर खुशी दे विच शामिल हाँ, अपना दी हर गमी दे विच भी शामिल हाँ, आवांढ गवांढ दा दुख सुख भुगतावन वास्ते वत भी विच शामिल हाँ। अगर बाहर सऊदी गया खलोता कोई पिछू फौत थी गई तो वत भी ना आ सकते, कैं अपने भराए दी शादी खुशी है तो वत भी ना आ सकते, क्या जद ही आवना है अपने टाइम दोते आवना है। तो अज का ये मौजू है भाई कम खर्चे दोते कम इन्वेस्टमेंट दोते किन्ने एक कामयाब फार्मर बन सकता है। और अल्हम्दुलिल्लाह इसे चीज़ तू मेरा प्रैक्टिकल है और इसे चीज़ तू मैं शुरू किया और इस टाइम अल्हम्दुलिल्लाह करीम ज़ात बहुत अच्छा रिस्क दे रहा है और बहुत वसी दे रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह तो कुछ चंद एक बात हैं जड़ियाँ मैं अपने भिरावां नाल शेयर करें ना, अल्लाह करे असी कहें भिरा दे अकल दे विच मैंड दे विच ये गल्लां सैट थी वैसे तो इंशाअल्लाह वो भी बाहर वंजण वाले ख्वाब छोड़ देवन ते अपने अपना दे विच भी रावें। खामनी रोटी है तो रिज्क करीम ज़ात दी ज़ात देंदा है, अज दी कोई बंदा भुखा नहीं सुता ते 4 दिहाड़े मेहनत करन चा तो इंशाअल्लाह सारी जिंदगी आप ही बह के खासन ते अपनी औलाद नूं भी बह के खिलासन। खास कर उन्हां भिरावां सबक देवना जेडे भिरावां नूं बहुत ज़्यादा शौक हुंदा है बाहर दे मुल्क दे विच वंजण दा शौक रखें और आदन कि असां बाहर दे मुल्क लगे वें महल माड़ियां बना गए सां, घर चंगा बना गए सां, साडे बजुर्गां दी 100 तो उत्ते उम्र आई कच्चे मकाना दे जिंदगी गुजारी है। असां 50 to 55 ते पहुँचते ना तो असां महल बनावन दे चक्कर चाहते हैं। तो खामनी रोटी है मेन मकसद है कि 2 टाइम की रोटी अगर अल्लाह पाक सबर शुक्र दी देवे चा सकून दी देवे चा तो काफ़ी है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस रिज्क दे विच ये भी है सकून भी है, जहनी परेशानी भी कोनी, टेंशन भी कोनी, ते रिज्क भी अच्छा है। और मेन मकसद है कि बंदा है भी अपना दे विच। पाकिस्तान दे 2 तरह के लोग रहिंदे, असां एक शहरी शहर दे विच रहिंदे वो सीधी पुछो तो मम्मी डैडी दी च आ गए, एक पिंडे थावां दे चक्कां दे विच देहातां दे विच रहिंदे ते 2 किस्म दे लोग आ गए, पढ़ा लिखा ते अनपढ़ दे बारे में गल ना करेंदा पिया, मैं सिर्फ शहर ते देहात दी गल करेंदा पिया। और जेडे शहरदारी दे विच रहिंदे उन्हां कोल मरले हुंदे, सिर्फ मरलां दे उन्हां दा घर हुंदा है, उन्हां दी तां थी गई मजबूरी कि एक तो उन्हां ये हार्ड काम भी नहीं कर सकते, उत्थे बाहर वन के उन्हें करना है, चलो उत्थे तो वन के हे लोग थी वैन रिज्क गमावना होंदा है। और दूसरे नंबर दोते उन्हां कोलू जगह नहीं होंदी रखण दी, जेड़ा पिंडा थावां वाले होंदे उन्हां कोलू घर भी खुले होंदे, उन्हां कोलू जा भी होंदी है जानवर रखण दी। और मेन मकसद है कि 2-2.5 लाख अपनी जेब विचों कढेंदे, माल जानवर भी बेचेंदे ते बाहर टुर पौंदे ते कोई 50-40 हज़ार रुपया आवांढ गवांढ कोलू रिश्तेदारां कोल भी चाह के टुर पौंदे ते जेडे रिश्तेदार अगर तुहाडे उत्ते इतबार करन ते तुहानूं 40 या 50 हज़ार रुपया देंदा पे इमदाद, तो जेडे तुसां फार्मिंग वाले पासे आसो तो वत भी हो तुहानूं 40 to 50 हज़ार रुपया इमदाद देसी चा। ते मैं बिल्कुल कम खर्चे वाली यानी कि जेडे जानवर मीट दे तैयार किए वैंदे मैं मीट वाले जानवर दो वीडियो बनांदा पिया, और मीट दे जानवर एक घिन के तैयार किए वैंदे और एक ब्रीड दे तैयार किए वैंदे, समझो अपने घर दे तैयार किए वैंदे। ते जेडे अज दी मौजू है जेडे घर दियां अपनियां भेडां दे बच्चे तैयार करके ते बंदा मीट वास्ते तैयार करके सेल करदा है, या कि चाहे कि छोटे बच्चे भी सेल कर देंदा है। पैसे उसदे भी ठीक लगते हैं, तो छोटा बच्चा सेल करो तो रेट उसका भी ठीक लगता है। अच्छा जनाब, बिल्कुल कम कास्ट वालियां अपने इलाके दे विच जेड़ियां तुहानूं कमज़ोर तो कमज़ोर भेडां लभन,
तो 30,000 रुपए की बच्चे वाली भी ला वेंदी है, जिहड़ी दे थले सूई होंदी है, बच्चा होंदा है। कोई 25-27,000 रुपए की गब्बन भी मिल वेंदी है, 2 महीना की 4 महीना की। तो वो जनाब तुसां एक 10 जानवर ही, ज़्यादा नहीं ना, तो 10 जानवर ही एक नॉर्मल जैन तुसां परचेज कर गए ना, तो एक उस दे विच अच्छा ब्रीडर छोड़ दो। तो ये ब्रीडर के मुतलिक मेरी अगे भी काफ़ी सारिया वीडियो पईयां। दमानी का शौक करेंदा पिए, छोटे कान वाली कई किस्म का करेंदा पिए, या दुंबी का जेड़े इलाके दे शौक अच्छा है तो दुंबी का शौक करेंदा पिए, तो उस दे विच अच्छा। तो अजकल का हिसाब दे विच पहले नंबर दो ब्रीड वेंदी पई है तुर्की की, दूजे नंबर दो समझो अगवानी वेंदी पई है। तो कई किस्म की चित्राली तुसां नाल विच पा सकदे हो। तो गल करन दा मकसद है कि वड्डे कन्ना वालियां वास्ते वड्डे कन्ना वाला और चुंडियां जिहड़ियां होंदियां तो उन्हां वास्ते अच्छा ब्रीडर ओहदे नाल भी मिलदियां जुलदियां नस्लां दे विच तुसां सेलेक्ट कर सकदे हो। मेन मकसद है कि जो क्रॉसिंग का बच्चा होंदा है, क्रॉसिंग का बच्चा पहले नंबर दोते अपनी माँ तो हाइट भी ज़्यादा कर वेंदा है, दूजे नंबर दोते हद पैर दा मोटा होंदा है, तीसरे नंबर दोते गोश्त बहुत जल्दी करेंदा है। अच्छा, तो लो कास्ट वाली भेदां अगर 2 लाख रुपए दी तुसां परचेज करो ना, तो मिक्स तो तुहादियां कम अज़ कम 10 भेदां 2 लाख रुपए दी बन वैसे तो समझो कितना 20,000 रुपया पुट्ठा पै वैसी, जेह्दे कोई 25-27 दी सी, कोई 17-14 दी सी, 13 दी सी। तो यार लो कास्ट वालियां अपने इलाके की ब्रीड ना सादे कोल गिनो ना कैं कोल गिनो, ये एक बिल्कुल छोटे फार्मर वास्ते टिप है। अच्छा, उस तो इलावा ब्रीडर तुसां सिर्फ अच्छा पा गिनना है, तो उस दे विच तुहाडा ये फायदा थी वजना है कि तुसां ब्रीडर विच अच्छा होसी, बच्चा जेड़ा होसी मेन मकसद है प्रॉफिट उसनू आदेन। अगर 20,000 वाली भेद का जमदा बच्चा 2 तो 2.5 महीना की उम्र दे विच 20,000 रुपए का सेल थींदा पिए, तो समझो तुसां प्रॉफिट वाले पासे आओ। 50,000 वाली बकरी का अगर बच्चा 20 या 25,000 या 30,000 रुपए का सेल थींदा पिए, तो तुसां प्रॉफिट वाले पासे कोन आओ। तुसां होर उस दे मजीद तवज्जो दो, तुहाडे कोल विच कोई खामियां रह गई। चाहे शीप फार्मिंग है तो शीप फार्मिंग के भी कोई हिस्से आ रहे जो अगर लाख रुपए वाली भेद का अगर बच्चा असा 50,000 या 40,000 रुपए का अगर असा सेल करेंदे पाया, तो सानू सोचना चाहिए कि साढ़े कोल विच कोई गलती लगती पई है, असा मजीद इस दे उत्ते तवज्जो करा, मजीद जड़ियाँ खामियां तो दूर करा। खुराक की खामी है तो खुराक की खामी दूर करा, ब्रीडर की खामी है तो वो दूर करा, या टाइम ना देंदे तो वो दूर करा, या मार्केट के सानू रेट का पता कोनी तो असा मार्केट के रेट न फॉलो करा, उसकी समझ गिना कि असा कोई जानवर कम पैसा के सस्ता सेल तो ना करें पे के चक्कर है, गवांढियों का इतना महंगा विकदा पे और सादा कम पैसा के सेल हो रही है। तो जड़ियाँ भी हैं खामियां सानू दूर करनिया पोसन, सानू टाइम देना पोसी। अच्छा जनाब, ते वो 10 जानवर हैं और जितनी दोगली बकरी हो सी या जितनी दोगली भेड़ हो सी तो वो सूसी तो ज़्यादा 40 दिहाड़ा गिनसी, 40 दिहाड़े बाद वो क्रॉस हो वैसी। बकरी तो इतने जल्दी वत भी नहीं क्रॉस होती, लेकिन जी शीप है भेड़ है ये बहुत जल्दी क्रॉस हो वेंदी है। अच्छा, तो ये तकरीबन तुसां 14 या 15 महीना दे विच भी तुसां 2 दफ़ा डिलीवर करवांदे हो। तो मैं 2 बच्चों वालियां साइड पर रखेंदा पिया, सिर्फ जेड़ा तो सिंगल बच्चे की गल करेंदा पिया। अगर 10 बच्चे होवें नर होवें, अगर जेड़े जुड़वे होवें विच मादियां होवें वो तुहाडी बच्चा ते, और वो जड़ियां मादियां होसन तुहाडे घर दी निकली हुई वो तुसां अगां सेल नहीं करनियां, वो तुसां अपने स्टॉक दे पा गिननी है। तो सिर्फ 10 बच्चे नॉर्मल जी गिन वजो तो तुहाडे कम अज़ कम 2 लाख रुपए दे सेल हो वेंदे, 20,000 रुपए के पुट्ठे नाल 3 महीना का बच्चा तकरीबन सेल हो वेंदा तकरीबन। अगर सिर्फ जिन्हें बच्चा थीवे चरुक थीवे तो उसनू जनाब गंदम मकई और चना इसका जनाब दलिया बना के ते टोटल एक शारक तो शुरू करो तो पाइए तक वंजण दो। आई समझ सुबह शाम उसनू खवाइया, उतू उसका माँ का टाइम दोते उसनू मिल्क पिलाओ, दुध पिलवाओ, तो वह बच्चा बेतहाशा गोश्त करेंदा है और बेतहाशा खूबसूरत है। खून सोना होंदा है, नस्ल नालों भी खून सोना होंदा है। जिस टाइम जेड़े जानवर दोगले जैद उत्ते अगर रत हो सी, खून हो सी, मोटा ताज़ा हो सी तो वह खरीदार बहुत ज़्यादा हो सन। ते नस्ल वाला जानवर हो सी तो अगर वो खून ना हो सी, जड़ा शौकीन हो सी, जड़ा नस्ल परखण वाला हो सी तो वह उसका गाहक हो सी। तो लेकिन वो गाहकों की अगर तादाद कट्ठी करा तो समझो जड़ा बेकार जानवर हो सी, मोटा ताज़ा हो सी तो वह 100 दे विच 80 गाहक हो सी। ते जो अगर नस्ल वाला जानवर है तो कमज़ोर है तो वही समझ कहनू नहीं आवनी अजकल वाले लोगों, तो वो गाहक हो सन सिर्फ 20। तो समझो वो विकना टक्के टोकरी, और जेड़ा आम जियां बेकार जियां जानवर हो सी तो वो जानवर विकना सोने दे मुल्लू, यानी कि उसके जो गाहक ज़्यादा हो सन लाजमी गल है कि उसका भाव अच्छा लगना है, उसका रेट अच्छा लगना है और फार्मर नू
बहुत सारा उस फायदा थी वैसी। तो वो टाइम तुसा देवना है, खवावना तुसा है, बच्चे नूं पालना तुसा है, उस दे विच तुहाडी प्रॉफिट बेतहाश है। बाहर वंजण नालों उस तो बेहतर है कि तुसा अपने मुल्क दे विच, अपने शहर दे विच, अपने घर दे विच ते अपने दे विच रह के तुसा रिज़्क कमा सकदे हो। मेन मकसद है कि थोड़ा जिहा टाइम लाजमी देवना है। बाहर वंजना है तुसा 12 घंटे या 8 घंटे डिप्टी करनी है, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ कहीं याद उत्ते कहीं कंपनी के मोबाइल ही अलाउ नहीं होता कि कहता अगर कॉल आ वजे तो तू कॉल भी अटेंड नहीं कर सकता। इतनी एक हार्ड वर्क होती है, तो इस उत्ते तवज्जो तुस आप करनी है। ये हार्ड वर्क थी गई बाहर की जी नौकरी असां करेंदे पाया। तो हुण जानवरां दी आखां तो हर बंदे दी इह सोच दे विच आउंदा है कि हार्ड वर्क है। असां ही आखदे हां हार्ड वर्क है, लेकिन हार्ड वर्क है ज़्यादा एक दिन दे विच 4 घंटे, 2 घंटे सुबह देओ चा हार्ड वर्क दे ते 2 घंटे शाम देओ चा, तुसां पूरी दिहाड़ फारिग आओ और तुहाडा कोई हार्ड वर्क कोनी। उस हार्ड वर्क दे विच तुसां अपने परायां दा हाल हवाल ही गिन सकदे हो, गल भी सुन सकदे हो। मेन मकसद है कि अपनी कोई बंदा ओए करन वाला नहीं होंदा। तो असां आदे जी रखनी औखी, थोड़ा जिहा अपने ज़हन नूं समझ जावना है। हुण आवड़दे यार 2 लाख तो साडे कोल आई, असां जानवर तो परचेज कर गए दिन, तो असां हुण जानवर दे रहण सहण दा किकर सां, तो उस दे विच ही कोई परेशानी कि तुसां बहुत कम खर्चे दे च, बहुत कम अखराजात दे विच तुसां सिर्फ जिहड़ा तां लकड़ियां ला के तुसां उत्ते पैराशूट दी पार्टी पुरानी तिरपाल भी पा के ते तुसां गुजारा कर सकदे हो। यानी कि इन्हां दी गर्मियां दी छां भी बना सकदे हो, लकड़ी काठी भी इंजार सट के उत्ते तो तुसां छां बना सकदे हो। और मेन मकसद है कि सर्दी है तो सर्दी दी तुसां उत्ते छापुर भी सट सकदे हो। उस तो इलावा तिरपाल सट के भी तुसां कुछ अरसा गुजारा कर सकदे हो। जिस टाइम तक तुहाडे कोलों पैसा नहीं आंदा तब तक इस जानवर तुहानूं कोई चीज़ नहीं आखनी कि साडे रहन सहन का इंतजाम तेरे कोल सही है कोना ते असां तेरे कोल ना रावनियां चाहनियां नहीं। जानवर सिर्फ इक्को ही सवाल करना है, और मेन मकसद है जिहड़ा बंदा भी आसी तो उसी तेरे उत्ते इक्को ही सवाल करना है कि या तो आखसी माशाअल्लाह तेरे जानवर सेहत दे विच ठीक आंदे पैन कि शिखवेंदा पिए, तो या तेनों आखसन यार ये 10 रखण नालों 5 रख जा, इन्हां नूं कुछ पाई कर, तेरा जानवर कमज़ोर बहुए। तो इन्हां चीज़ां दे उत्ते सिर्फ तुसां फोकस करना है, और इंशाअल्लाह रिज़्क देवण वाला मेरा करीम ज़ात है। तो कम अज़ कम तुसां यानी कि 10 जानवरां दे विच उक्को ही घाटे तो 15 महीने तुसां लावणे, और 15 महीनों के विच तुसां मादियां भी बचा सकदे हो। मादियां ही तुहाडी प्रॉफिट है। उस तो इलावा तुसां कम अज़ कम 5 तो 6 लाख रुपया तुसां सालाना कमा सकदे हो। 5 तो 6 लाख रुपया हर हाल दे विच तुहानूं अल्लाह दी ज़ात रिज़्क देसी, बशर्ते है कि विच नर दा होना लाजमी है। ये नहीं कि तुसां 10 मादियां गिन साल बाद मैनू कॉल ढिक दो बई सानू तो रुपया ही नहीं मिला। 10 मादियां पूरा साल तक वधियां रासन, जब तक विच ब्रीडर ना होसी तो ओदी ब्रीड नहीं आवन लगी। तो जब ब्रीड ना आसी तो पैसा कित्थों आसी। असल मेन मकसद है कि फार्मर की जी बचत है, जमीनदार की बचत है। हुण जमीन तू जितनी चंगी गिन चा वो फसल काश्त ना कर तो तेन किश अंब लभने कुछ नहीं लभनी। तो अगर तू वो फसल काश्त करे से तो तेरी आमदन है फसल। तो ये जानवर इन आ रहे, ये जानवर ही समझो एक तेरी ज़मीन है। अगर इस दे विच तू जितना एक फसल अच्छा बीज अच्छा काश्त करे से, उदो ते खर्चा अच्छा करे से, टाइम दे पानी दे से, खवे से पिला से ठीक, तो ये तेरा फसल है। और मेन मकसद है जिस टाइम ब्रीड आ वजे उस ब्रीड दुते तैं वधियां मादियां तू ज़्यादा फोकस ब्रीड दुते करना है, और उस दुते फोकस करना है सिर्फ 3 महीने। जानवर वड्डा थोड़ा कमज़ोर भी थी वैसी, थोड़ा लूज भी थी वैसी, तो खैर है वो वत तेरे कोल फिट थी वैसी। मेन मकसद है कि जेड़ा ते ज़्यादा खर्चा करना है तो उस स्टाक दुते करना है, जेड़ा स्टाक तेरे कोल ब्रीड की शक्ल दे विच आए, और तैं उसका एक मैंड बनाया कि मैं 3 महीने रखना है, 3 महीने तो बाद मैं सेल कर देना है। तो उस स्टाक दुते वो जेड़ा 90 दिहाड़ा है, वो 90 दिहाड़े दे विच तैं बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है। पहले नंबर पर कि बच्चे नूं कोशिश करनी है, जिंदगी मौत मेरे करीम दे हत्थें, उसनूं मौत तो बचावना है। मेन मकसद है सब तो वधी वजह होंदी है कि बच्चे की मिट्टी जब मिट्टी खा गए तो मौत के अमवात ज़्यादा बन गए, उसकी केयर करनी है, मिट्टी तो बचावना है बच्चे नूं। और दूसरे नंबर उत्ते तो उसकी है ही कोना भाई जियां चरका थी वे तो उसनूं चारा शारा खल वंडा लाजमी देवना है, ताकि तेरा बच्चा उदू माँ मिल्क पीवे। उदू मेन मकसद है कि प्रोटीन बेतहाशा प्रोटीन अपनी सोच तो ज़्यादा उसकी औसत तो ज़्यादा प्रोटीन वाला उसनूं चारा मिल सी, उन्होंने कम भी मिल सी, तो बच्चा तेरी सोच तो ज़्यादा वेट करे सी, सोच तो ज़्यादा वध सी,
और 100 तो ज़्यादा मोटा थी सी और उसका 100 ते 1 गाहक तेरे अपने घर दे विच निकल पोसी शायद कि तेनू मार्केट दे चक्कर लावन की जरूरत ही न पोसी। और जब तेरा जानवर सेहतमंद हो सी खूबसूरत हो सी तो तेरा जानवर अगर घर दे विच सेल थीवन लग गए तो वह तेनू मार्केट दे चक्कर लावने फजूल हैं। एक तो अपना टाइम ज़ाया करे से और दूसरे नंबर दे जिहड़ा जानवर तेरा मार्केट दे सेल थीवने 20,000 रुपए का वो तेरा घर दे विच जानवर सेल थी सी 22 तो 23,000 रुपए का। क्योंकि कदा भी ये मार्केट दे विच उत्थे धिक्के आने और मेन मकसद है खर्चे भी बंदा करेंदा तो रेट भी मुल्लू दे के आंदा है। और जेड़ा है घर दे जेड़ा शौकीन हजरात तेरे को आके शौक दा जानवर घिंदा है वो आके ते तेदा उस जानवर देखने तेदी उस ब्लड लाइन देखनी है उस मोटा ताज़ा देखना है सेहतमंद देखना है समझ आइए। तो सिर्फ तेरी कोल उस गारंटी के कहनी ये कोई परेशानी तो कोनी ये कोई टेंशन तो कोनी ये कोई बीमारी तो कोनी तो तैं कोई आखना बिल्कुल ओके दी रिपोर्ट है बिल्कुल फिट फाट इतने देख गए ओके दी रिपोर्ट है तो समझो ओके दी रिपोर्ट दे विच तेरा जानवर 2 तो 4 तो 5,000 रुपया महंगा सेल हो सी महंगे दामों सेल हो सी। जबकि तू मंडी दीचे मार्केट दीचे पहुँच वैसे तो जेड़े दगाबाजियां हैं साडे पाकिस्तान दे विच मंडी दीचे तेरा जानवर बिल्कुल 1 नंबर है। तू थे कसमां दे पहाड़ भी ला दे से उस दे बावजूद ही जेड़ा तेरा घर वाला रेट हो सी वो तेन मंडी दीचे नहीं लगन लगा। क्यों नहीं लगन लगा कि तू जितनी कसमां चैसे तो तेरिया फजूल हो तेरी कसम ते कोई बंदा इतबार ही नहीं करन लगा क्योंकि वो मंडी है वो मार्केट है और उस दे विच धोखा फराड पलाल बेतहाशा थींदे रहंदे ने। क्यों कि जेड़ी बकरी बच्चे नहीं देंदी बच्चे नहीं पलेंदी तो वह भी मंडी ते वेंदी है। जेड़ी भेड़ शीप है इस दे विच कोई प्रॉब्लम होंदी है कोई मसला बनता है तो मंडी ते वेंदी है। जेड़ी बार बार रिपीट थींदी है मंडी ते वेंदी है। जेड़े लेले नूं तिली दा मसला बनता है वो मंडी दे उत्ते वेंदा है। जिले डॉक्टर फार्मर थक वेंदे ने इलाज कर करके लेला बकरा अगर ठीक नहीं थींदा तो वह भी मंडी दे उत्ते वेंदा है। तो मंडी दे तो मेन मकसद है कि मंडी दी ज़्यादा ट्रेंड होंदा है इसदा मीट वाले जानवर दा गोश्त वाले जानवर दा कसाब जानवर दे तोल के पैसे लैंदा है वो शौक दे पैसे कदा भी नहीं लैंदा। तो जेड़ा शौक होंदा है तो शौक दे पैसा फालतू लगता है कि जेड़ा जानवर समझो 20,000 रुपए का तो शौकिया बंदा उस जानवर नूं 30,000 तक 25,000 तक 28,000 तक परचेज करेंदा है। तो यह है आज दी मार्का वीडियो इंशाअल्लाह ब्रीड बनावन दोते नैक्सट वीडियो पसा इंशाअल्लाह जेड़े दे विच साडे न्यू फार्मर दी काफ़ी सारी मालूमात मिल सी काफ़ी सारा सबक मिल सी और काफ़ी सारा उस दे विच नॉलेज हो सी साडे भिरावां नूं उस दे विच काफ़ी सारा फायदा थी सी। तो इंशाअल्लाह मिलदे हैं नैक्सट वीडियो दीचे। तो ये साडी आज दी वीडियो हाई समझो बाहर वजन नालू धिक्के खावन नालू ओवरसीज़ बनन नालू अपना पाकिस्तान बेहतर। तो मिलते हैं नैक्सट वीडियो तब तक दे इजाज़त अल्लाह हाफिज़।